तो देखिए गाइस, ये जो नहीं खुल रहा था पीछे वाला जो इसका गियर है, तो इसका नट मैंने ये अभी तोड़कर खोल दिया है इसको। ये देखिए, इसको मैं अभी खोल रहा हूँ ताकि आसानी से वो पीछे वाले स्क्रू है जो वो खुल जाए। तो इसको मैं निकाल दूँगा बाहर। इसको इससे बाहर निकाल दूँगा मैं।